निकाल रहे हैं, ऐसा हो रहा है। इसलिए अभी पेड़ उगाना बहुत ज़रूरी है और नेचर को बचाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मेरा हमेशा ये कहना है कि मानना है कि पेड़ पौधे और बगीचा बनाना चाहिए घर में और हमेशा उसको ख्याल रखना चाहिए। ज़िंदगी में कुछ पाना है तो खोना तो पड़ता ही है। और इसलिए पिछले ज़माने में ऐसा कहा जाता था कि सबके घरों में बड़े बड़े पेड़ रहते थे, तो जंगल जैसा माहौल रहता था, लकड़ी मिलते थे, खाना अच्छा मिलता था और सिर्फ खाना ही नहीं बहुत अच्छा खाना मिलता था। उसमें विटामिन, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट सब होते थे। अभी मिलावट नहीं थी कुछ भी, अभी सब मिलावट का ज़माना हो चुका है। और इसलिए मुझे दुख से का साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत ही दुख होता है सुनकर के जब पेड़ उगता है तो बहुत तकलीफ़ होता है, क्योंकि पेड़ उगने में बहुत से दिन लगते हैं लेकिन उखाड़ने में बहुत एक ही सेकंड लगता है। कि अच्छे काम करने में बहुत देर लगती है, बुरे काम करने में बहुत ज़्यादा देर नहीं लगती, इसलिए ऐसा कहा जाता है। इसलिए मेरे ये मानना है कि सबको अपने घर में या बगीचे में पेड़ लगाना चाहिए और माहौल ऐसा बनाना चाहिए सबको अच्छा हवा मिले, अच्छा एयर मिले और ज़िंदगी बसने में बहुत तकलीफ़ ना हो, मेरा ऐसा कहना है। ज़रूर इस पे कमेंट कीजिएगा। ये वीडियो अच्छा लगे तो अच्छा बताइएगा। और फिर ये भी बताना चाहता हूँ कि सिर्फ पेड़ ही नहीं, हमको घर भी साफ रखना चाहिए और साधु प्राणियों को भी रखना चाहिए, क्योंकि बिल्ली, कुत्ते ये बहुत से नाम वाले जीव जंतु है, घर में रहते हमेशा हमें उपकार करते हैं। इसलिए उनका उपकार स्मरण हमेशा रहना चाहिए। और ये भी कहा जाता है कि एक बिल्ली हो तो बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि बिल्ली है तो ये चूहा दौड़ता है, ऐसा कहा जाता है। लेकिन सिर्फ चूहे नहीं, कुछ जीव जंतु भी उससे डरते हैं कि काकरोच होते हैं वो भी वो खा जाता है। काकरोच छोटे छोटे मकोड़े, कीड़े और सबको खा जाता है। और बगीचे के में अभी क्या कहना, अभी बगीचा होता है, बगीचा बहुत सुंदर होना चाहिए। उसके हर दिन उसको पानी डालना चाहिए, उसको पानी डालो और गोबर डालो, ऐसा कहा जाता है। किसी के खेत वाले को पूछो आप, वो भी बताएगा कि कैसा उगाते हैं, कैसा उसको पालन करते हैं, ऐसा बोलते हैं कि क्या क्या करना चाहिए। आपको पूछ के देखना चाहिए सबको, क्योंकि इससे नहीं तो बहुत ही आगे बहुत तकलीफ होने वाला है मेरे ख्याल से। क्योंकि अभी हम पेड़ सब निकाल दें तो कुछ भी नहीं बचेगा आगे। हमको आगे बचाना चाहिए, पेड़ों को उगाना चाहिए, लगाना चाहिए। और मेरा यही मानना है कि हर घर में ज़रूर 1 महीने में 1 पेड़ लगाना चाहिए, मेरा ये ख्याल है। आपका ख्याल ये भी ज़रूर अपने कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी इस ज़मीन में सिर्फ पेड़ों के बारे में नहीं, अभी अपने ऊपर के घर के आंगन के भी पहले बार मैंने अपना घर दिखा रहा हूँ ऊपर का वाला। ये देखिए हमारा ये ऊपर का माहौल है, ये हमारा ऊपर का, ये हमारा ड्रम से यानी कि पानी चला जाता है और नीचे आता है पानी, ओवरफ्लोइंग होता है कभी कभी। और ये हमारा पिछले वाले का बगीचा यानी कि ग्रीन गार्डन भी कहा जाता है इसको, बहुत अच्छा लगता है क्योंकि अभी साफ़ सुथरा नहीं है, बहुत से पेड़ हो गए वहाँ पर, जीव जंतु भी होंगे, बहुत ही खतरनाक जीव भी हो सकते हैं, सांप भी हो सकते हैं, बिच्छू हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। इसके अंदर कोई नहीं जाता क्योंकि बहुत ही डेंजरस हो चुका है अभी। लेकिन जैसे कि बहुत ही घना जंगल होता है ऐसा हो चुका है इसका
का माहौल हमारे बाजू ही है, इसलिए हमको भी कभी कभी डर लगा रहता है, क्योंकि कभी सांप भी आ सकते हैं या बिच्छू भी आ सकते हैं, कुछ भी आ सकता है यहाँ पर। और अभी मैं ऊपर का माहौल दिखा रहा था कि घर के ऊपर साफ़ सुथरा हो चुका है, और मैं बहुत दिनों के बाद अपने ऊपर मकान के ऊपर वाला हिस्सा दिखा रहा हूँ आपको। और ये भी कहा जाता है कि जंगल में मंगल है, जंगल में शेर भी होते हैं और बिच्छू भी होते हैं, सांप भी होते हैं, तरह तरह के अनेक जीव जंतु होते हैं। और जीव जंतु के बारे में ये कहा जाता है कि हमेशा जीव जंतु का पालन करना चाहिए, उनको अच्छा रखना चाहिए, नहीं तो जो अभी कैसा हाल हो गया है कि जीव जंतु अभी शहर में आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं? इसका एक उदाहरण ये भी है कि जब जंगल काट देते हैं ना, उससे उनको आहार नहीं मिलता, खाना नहीं मिलता, खुराक नहीं मिलता। अब इसके बाद वो क्या करें? अभी वो वहाँ छोड़ के यहाँ जाते हैं और कुछ भी मिले वो खा जाते हैं। ऐसा हो रहा है। क्यों हो रहा है? कि आदमी की चालाकी और अच्छे कर्म नहीं है वो, क्योंकि बुरा कर्मों का फल है। क्योंकि आदमी की भी अच्छी आदमी या इंसान को आप जो भी है अपनी बुराई की वजह से जब पेड़ काटता है और जंगल में मंगल के बजाय अभी सब कुछ ख़त्म हो सकता है, आगे बहुत ही तकलीफ़ हो सकता है। इसलिए मेरा यही मानना है कि जंगल बचाना चाहिए, बगीचा बचाना चाहिए, और खुश रहे तो बहुत अच्छा है, नहीं तो बहुत तकलीफ़ हो सकती है। जंगल जब बचता है आदमी को उसके बारे में पता होना चाहिए कि जंगल ही सब कुछ है, पेड़ ही सब कुछ, पेड़ के बिना हमको हवा भी नहीं मिल सकती और बारिश भी नहीं हो सकती पेड़ों के बिना। जब बारिश उगना है तो पेड़ तो होना चाहिए। ये साइंटिफिक रीज़न भी इसका, वैज्ञानिक तत्व भी है इसमें। जब बारिश तब होती है तो पेड़ उस पानी को अपने पास रखते हैं, और फिर जब वो उगते हैं तो ऊपर जाके फिर से पानी उगता है, यानी कि बारिश होती है। ऐसा का साइंटिफिक रीज़न हो सकता है, वैज्ञानिक तत्व है इसका। और ज़िंदगी में एक बार तो ज़रूर अपने देश को घुमाना का मेरा भी इरादा है। अभी मैंने ज़्यादा नहीं देखा है अपने देश को, और अभी मैं सिर्फ दक्षिण भारत यात्रा किया हूँ, और कुछ बहुत ज़्यादा नहीं घुमा हूँ। उत्तर भारत अभी नहीं गया हूँ मैं, अभी बहुत देखना बाकी है। और फिर जब वक्त मिलेगा तो ज़रूर जाऊँगा, मैं अपनी यात्रा ज़रूर करूँगा। अभी मैं अपने घर के बारे में, अपने पिछड़ा वाले के बारे में बता रहा था, अपने बाजू का जंगल उसके बारे में बता रहा था, और ऊपर वाले का हमारा आंगन के बारे में बता रहा हूँ आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। और यूट्यूब में तो बहुत से अच्छे लोग वीडियो बने होंगे, लेकिन ज़रूर ये देखिएगा कि मेरा भी वीडियो मैं प्रयत्न किया हूँ अच्छे बनाने में। आपको अच्छा लगा तो हमारा इसमें पानी निकालते हैं, इस पानी से नीचे आता है, हमारे घर में आता है पानी लगाता है, पानी आता है, और पीने का पानी नहीं है, काम दूसरे खाने का भी पानी है, पीने का पानी अलग से आता है, और अभी शुद्ध का पानी होता है। और ये कपड़े सुखाने के लिए, बर्तन धोने के लिए चलता है, और स्नान के लिए चलता है।
रिपेयर करना भी बाकी है। इसका हाल ऐसा हो गया, बहुत दिनों से बाकी है काम, इसको भी रिपेयर करना बाकी है। बहुत से रिपेयर काम बाकी चल रहे हैं हमारे घर में। और ये देखिए, ये सब कुछ अभी सीमेंट लगाकर इसको रिपेयर करना पड़ेगा आगे। और आंगन तो बहुत बड़ा है, लेकिन सिर्फ आंगन बड़ा होने से क्या होता है। अभी चीज़ ऐसी है कि बहुत काम से काम बाकी है, रिपेयर करना ज़्यादा जरूरी है। इससे तो पानी अंदर आ जाएगा। बहुत साल से बड़े ऐसे काम थे, हमको बाकी है करना। ये काम करने के लिए तो बहुत पैसे चाहिए। मैं आगे बता रहा हूँ कि हमारा घर में सिर्फ 3 लोग रहता नहीं है, मेरे माता पिता दूसरे घरों में मेरे बड़े घर रहते हैं। और ये देखिए हाल, कैसा हाल हो रहा है इसका। अभी आधा टूट चुका है। इससे कम से पानी हुआ है तो आधा होने के बाद पानी निकलता है, तो उसका भी रिपेयर करना। और हमेशा ये कहा जाता है कि घर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। ये अच्छी बात है कि साफ सुथरा है तो वहाँ भगवान नहीं बसते, कुछ और ही बसता है, ऐसा कहा जाता है। इसलिए हमें साफ सुथरा रहना चाहिए और अपने आंगन को भी साफ सुथरा रहना चाहिए। और ये देखिए, ये दूसरे भाग है, अभी ये दिखा रहा हूँ कि दूसरे भाग है। ये देखिए, सभी जगह ऐसे हुआ है कि अंदर आ रहा है पानी। अभी रिपेयर करना बाकी है, इसलिए ऐसा हो रहा है इसका। ऊपर का दूसरा घर है, यहाँ भी ऐसा ही होता है। अभी ये कहना चाहता हूँ कि घर को सिर्फ साफ सुथरा नहीं, बल्कि ज़रूर ये देखना चाहिए कि अभी ऊपर का क्या हाल है, ऐसा देखना चाहिए। मेरे घर टूट चुका है, इससे अंदर बारिश होता है तो अंदर पानी आ जाता है। ये हाल इसका ऐसा हो गया है। अभी इसके बारे में क्या अभी बताऊँ आपको। अभी ये तो ऐसी बात हो गई कि अपना काम अपना आप ही करना चाहिए, ऐसा हो गया है इसका हाल। मैं आपको क्यों बताऊँ, ऐसा कुछ लोग रहते हैं, सिर्फ दिखा रहा हूँ आपको। अभी काम बाकी है। अभी ये देखिए, दूसरा टाँकी है, इसमें भी पानी बसता है। और इसके नीचे देखिए और पेड़ लगा है, दूसरा पेड़ है, टाँकी के नीचे लगा है। ये भगवान की मर्जी के आगे तो कुछ नहीं चलता, ये साक्षी है। ये देखिए, यहाँ कुछ ऊपर है, भगवान की मर्जी के बिना कुछ नहीं हो सकता, ऐसा कहा जाता है। उदाहरण है, डायरेक्ट कहना यह है। अभी देखिए, ये हमारा फिर से ये आ गया। अभी घना जंगल है, हो चुका है, ऐसा हो चुका है। सब हरी भरी पेड़ और अच्छे भी पेड़ है इसमें, और बुरे पेड़ भी हैं। बहुत खतरनाक जीव जंतु भी बसते हैं इसमें। ये बहुत दिनों से ये साफ़ नहीं किया। अभी जैसे घना जंगल होता ना, ऐसा हो चुका है इसका हाल। हमारे बगीचे के बाजू ही है। अभी यहाँ कोई बसता नहीं है। अभी एक प्लॉट हो चुका है, प्लॉट के अंदर ये सब बहुत से ऐसे हो चुके हैं हाल में इसका। अभी जंगल उगाना तो
अच्छा है, लेकिन ऐसे बाजू बाजू में ऐसा हो हाल हो तो बहुत ही तकलीफ़ होता है, क्योंकि कभी कभी बहुत ही खतरनाक से जीव जंतु उसके निकल के आते हैं, जैसे कि सांप, ये बिच्छू, अननोन फैक्ट्स होते हैं ना, यानी कि हम किसको जानते नहीं हैं, ऐसे जीव जंतु आ जाते हैं जो कि बहुत ख़तरनाक भी हो सकते हैं। इसलिए साफ़ सुथरा रखना तो चाहिए, इसके अंदर जो भी अच्छा है उसको रखे, दूसरों को तो काट के फेंक देना तो चाहिए ही, लेकिन नहीं तो बहुत ही खतरनाक हो सकता है। हाल तो बहुत ही अच्छा नहीं है हमारा यहाँ पर। इसके अलावा भी आगे ऊपर का भी दिखाता हूँ आपको। अभी ये देखिए, हमारा ये ऊपर का ये सागर का यानी कि अंतरिक्ष का ये माहौल है। ये देखिए, ऐसे नीला आकाश, ये बादल छाए, ये गरज में बादल नहीं है, सिर्फ सूर्य का ऐसा ये बादल है, बहुत अच्छे लगते हैं। इसको देख के मन को बहुत अच्छा लगता है। ज़रूर ये वीडियो आप देखिएगा, इससे बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। मैं प्रयत्न किया हूँ अच्छा वीडियो बनाने के, कंटेंट अच्छा देने के लिए प्रयत्न किया हूँ। इस बार ज़रूर मैं आपको पसंद आया होगा, आएगा मेरा ख्याल ये है। ज़रूर ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। इसमें बस घर के आगे पीछे वाला बगीचा या घना जंगल या फिर ऊपर ये आकाश, अंतरिक्ष या बादल या सूर्यदेव का प्रकाश, मैं सब दिखाया हूँ, प्रयत्न किया हूँ। इसके बारे में बताने के लिए प्रयत्न किया हूँ और दिखाने के लिए भी प्रयत्न किया हूँ। ज़रूर आपको पसंद आएगा, मेरा ये ख्याल है, और ये भी आपको पसंद ज़रूर आएगा। ये घना जंगल ज़रूर देखिएगा आप। और फिर ये देखिए, ये दूसरा पार्ट है। अभी ये मेरे ख्याल से हमारे बगीचे के अंदर बाजू का और हमारा दोनों मिल गया है शायद, यहाँ का है। और ये देखिए, अंदर नहीं गया हूँ, लेकिन फिर भी क्या ऊपर जब भी मैं आता हूँ तो मैं देखता हूँ कि बहुत दिनों से ऐसा हो गया है इसका हाल। आप ज़रूर पूछते होंगे मुझे कि क्यों ऐसा हाल है इसका, लेकिन वहाँ जो ये रहता नहीं है ना भाई, 2-3 साल से ऐसे ही पड़ा है और ऐसा वो हाल हो गया है इसका। छोटे छोटे पौधे थे, अभी बड़े हो गए, और उसमें बहुत ही खतरनाक जंतु भी होंगे, जीव जंतु भी हो सकते हैं, इसलिए कोई अंदर नहीं जा सकता, बहुत ही खतरनाक हो सकता है। पैदा ऐसे ही बिना चप्पल के या स्लीपर के गया तो समझो बहुत ही खतरनाक हो सकता है। ये देखिए, वो हमारा ये बगीचा के अंदर ये है, ये बड़ा ये पेड़ उगा है, और इसको देखिए आप, ये देखिए पिछले माहौल का ये है, ये दूसरा ये बड़ा पेड़ उगा है, और ये भी देखिए आप, ये बड़ा सा पेड़, और ये भी देखिए यहाँ पर ये ऐसा उगा है कि पूछिए मत। अभी ये देखिए इसका हाल, अभी ये भी हुआ है, और बहुत से पेड़ ऐसे मैं नाम तक नहीं जानता इसके बारे में। ये नीम का पेड़ नहीं है, दूसरा है। और ये देखिए, इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं जानकारी नहीं है मुझे, कौन सा पेड़ है मालूम नहीं, लेकिन मैं वीडियो ज़रूर बना रहा हूँ कि कुछ इन्फॉर्मेशन दे सके, इसलिए मैं बना रहा हूँ। ज़रूर ये देखिएगा कि कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन सा पेड़ है ये, मुझे तो मालूम नहीं है, लेकिन मैं बना रहा हूँ। अब ये देखिए, सब अलग अलग तरह के पेड़ हो गए यहाँ पर, बड़ा हो चुका है अभी ये देखिए, ये देखिए अभी ये देखिए, मैं ये प्रयत्न कर रहा हूँ कि जंगल में मंगल ज़रूर है, लेकिन घर को जंगल नहीं बनाया चाहिए। जंगल को जंगल ही रहने दो, और
अपना घर को घर नहीं रहना हो ऐसा मैं कहता हूँ। घर में बगीचा ज़रूर बनाना चाहिए और साफ़ सुखावे रहना चाहिए, रखना भी चाहिए और पेड़ उगाना ज़रूर चाहिए। और पेड़ भी ऐसा होना चाहिए कि अपने आप को तकलीफ़ देकर नहीं और बहुत ही तकलीफ़ मत देना चाहिए। घर में बड़े बुज़ुर्ग होते हैं, माता पिता होते हैं और माता पिता के आशीर्वाद से, उनकी आज्ञा से जो भी हो सके हमें करना चाहिए। मेरा ऐसा ख्याल है, मेरा ऐसा ये भी है, इच्छा है। आप किसके बारे में ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं आगे भी आपको बहुत अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। और इस वीडियो को लाइक है तो लाइक कीजिए, शेयर है तो शेयर कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके ऑल प्रेस बटन को प्रेस कीजिए ताकि मैं आगे जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको ज़रूर मिले जल्दी से जल्दी में। और आपको सब शुभकामनाएं।